क्लास 2 चैप्टर नंबर 7 द सेलिंग ट्रिप। चैप्टर शुरू करने से पहले हम यहाँ पर कुछ न्यू वर्ड्स दिए हुए हैं, हम उनको जान लेते हैं। फर्स्ट है साउंड। साउंड मीन्स आवाज। टिकट। टिकट मीन्स टिकट्स। ड्राउन। ड्राउन मीन्स डूबना। चिल्ड्रेन। चिल्ड्रेन मीन्स बच्चे। फ्रेंड। फ्रेंड मीन्स दोस्त। सेफ। सेफ मीन्स सुरक्षित। रिच। रिच मीन्स पहुंचना। चलिए अब स्टार्ट करते हैं चैप्टर। अभी एंड कामना आर गोइंग ऑन ए ट्रिप टू गोवा। अभी एंड कामना गोवा ट्रिप पर जा रहे हैं। अभी सेज आई वॉन्ट टू सेल ऑन ए शिप। अभी चाहता है कि वह शिप से जाए। लेट अस गो बाय शिप। चलो हम लोग शिप से चले। बट कामना वॉन्ट्स टू गो बाय ट्रेन। पर कामना चाहती है कि वह ट्रेन से जाए। I like the sound of the train when it moves on a rail track, she says. वह कहती है कि मुझे ट्रेन का जो आवाज होता है ना वो बहुत ही पसंद है जब वह रेल ट्रैक पर मूव करता है। फादर कम्स इनटू द रूम। फादर रूम के अंदर इंटर करते हैं, आते हैं। He has tickets in his hand. उनके हाथ में टिकट्स है। चिल्ड्रेन वी आर गोइंग टू गोवा ऑन फ्राइडे। चिल्ड्रेन हम लोग फ्राइडे को गोवा जा रहे हैं। ही सेज फादर कहते हैं। हाउ आर वी गोइंग पापा आस्क अभी। अभी पूछता है कि पापा हम लोग कैसे जा रहे हैं। वी आर गोइंग बाय शिप सेज फादर। फादर कहते हैं कि हम लोग शिप से जा रहे हैं। बट पापा आई वॉन्ट टू गो बाय ट्रेन सेज कामना। तो कामना क्या बोल रही है? कामना बोल रही है लेकिन पापा मैं चाहती हूँ कि हम लोग ट्रेन से जाए। देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, ये पापा के हाथ में टिकट है ना और अभी बहुत ही खुश है क्योंकि उसका चाहत पूरा हो गया ना कि वो शिप से जाए। लेकिन कामना अपने वही पापा को बोल रही है। नेक्स्ट देखते हैं। माई डियर वी आर कमिंग बैक बाई ट्रेन। बोल रहे हैं कि बच्चे हम लोग जो लौटेंगे ना तो वो हम लोग ट्रेन से लौटेंगे। सेज फादर। फादर बोल रहे हैं अभी एंड कामना आर हैप्पी। और अभी एंड कामना दोनों खुश हो गए क्योंकि दोनों का ही डिमांड पूरा हो गया। हम वो लोग जाएंगे शिप से और लौटेंगे ट्रेन से। ऑन फ्राइडे। फ्राइडे आ गया। ऑल ऑफ देम गेट इनटू द शिप। और सब लोग कहाँ शिप में इंटर कर गए, अंदर चले गए। द शिप स्टार्ट्स सेलिंग इन द वाटर। और जो शिप है ना पानी में तैरने लगा। इट टेक्स 2 days टू रीच गोवा। और उनको गोवा पहुंचने में कितना टाइम लगेगा? 2 days का। ठीक है। अभी एंड कामना हैव ए गुड टाइम। ये अभी एंड कामना के लिए बहुत ही अच्छा टाइम है। दे फाइंड ए स्नेल ऑन द शिप। उस शिप में उन लोग को क्या मिलता है? एक स्नेल मिलता है। स्नेल होता है पानी में ही रहने वाले जीव को कहते हैं, वो स्नेल है होता है। ठीक है ना, एक प्रकार का घोंघा। ठीक है ना, वो स्नेल हुआ। दे पुट इट इन ए पेल। तो वो उनको उठाकर कहाँ रख दिए? एक बाल्टी में रख दिए। दे प्ले विथ इट। और वे लोग खेलने लगे उससे। नेक्स्ट डे। दूसरे डे। इट रेन्स। और दूसरे दिन क्या हो गया? बारिश हो गई। ठीक है। अभी हियर समवन कॉलिंग। अभी ने कुछ आवाजें सुनी। हेल्प मी। कोई सहायता के लिए पुकार रहा है। हेल्प मी कर रहा है। ही रन्स आउट टू सी। वह वहां दौड़ा और देखने के लिए कि भाई कौन चिल्ला रहा है हेल्प मी। कामना ऑल्सो रन आउट। और कामना भी दौड़ी। A small boy is drowning in the water. एक स्मॉल बच्चा मतलब एक छोटा सा बच्चा वह उस पानी में डूब रहा है। अभी पिक्स अप ए चेन। अभी ने क्या किया? एक चेन को उठाया। He throws it to the boy। और उस बॉय की तरफ उसको फेंका। देखिए यहाँ पे पिक्चर में भी दिखाया, ये अभी है, ये कामना है, ये बच्चा डूब रहा है, तो ये दोनों उसको
देख रहा है कि कैसे उसको बचाया जा सके और ये चिल्ला रहा है हेल्प मी हेल्प मी। नेक्स्ट देखते हैं, द बॉय होल्ड्स द चेन। बॉय ने क्या किया, उस चेन को पकड़ लिया। अभी एंड कामना पुल हिम अप, और अभी एंड कामना उसको अपनी ओर खींचे और फिर वो ऊपर आ गया। द बॉय इज नाउ सेफ, अब बॉय सेफ है, सुरक्षित है। देयर इज ए ब्लड स्टेन ऑन हिज हेड, और उसके जो हेड पर, सर पर एक ब्लड का स्टेन पड़ गया, एक धब्बा सा, निशान सा पड़ गया है। देखिए यहाँ पे दिखा रहा है अभी एंड कामना कैसे बचा रहा है इस बच्चे को। The three children become friend, अब ये तीनों बच्चे, अभी एंड कामना और ये बच्चा जो डूब रहा था, ये तीनों फ्रेंड हो गए हैं। अभी एंड कामना लेट द बॉय प्ले विद द स्नेल इन द पिल, और ये तीनों बच्चे खेलने लगते हैं उस स्नेल के साथ जो बाल्टी में रखा हुआ था। पापा सेज यू आर गुड चिल्ड्रन, और पापा कहते हैं कि तुम लोग बहुत ही अच्छे बच्चे हो। चलिए अब हम एक्सरसाइज कर लेते हैं, डू इट योरसेल्फ। ठीक है, यहाँ पे फर्स्ट है लुक एट द पिक्चर एंड राइट द नेम अंडर इच। यहाँ पे कुछ पिक्चर दिए हुए हैं, ठीक है, और उसका हमको यहाँ पे नाम लिखना है। यहाँ हेल्पिंग बॉक्स भी दिए हुए हैं और इसी में हेल्पिंग बॉक्स की मदद से हमको इसमें नाम पुट करना है। तो हम लोग पुट कर ले। ये क्या है, ये फर्स्ट है, इसको क्या कहेंगे, इसको कहेंगे सेल। इसको क्या कहेंगे, बाल्टी है ना, तो इसको कहेंगे पिल। ये चेन, ये यही चीज होता है स्नेल, ये है स्नेल, ये है ट्रेन। ठीक है, इस तरह हम यहाँ पे इसको पुट कर लेंगे। अब यहाँ पे चलिए सेकंड है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन। यहाँ पे कुछ क्वेश्चन दिए हुए, उसके आंसर को हमको पुट करना है। चलिए हम कर ले। नंबर ए है वेयर आर अभी एंड कामना गोइंग। आंसर होगा अभी एंड कामना आर गोइंग ऑन ट्रिप टू गोवा। नंबर बी हाउ आर दे गोइंग। आंसर दे आर गोइंग बाय शिप। सी who is drowning. Answer a small boy is drowning. Number D who saved the boy. Abhi and Kamna saved the boy. नंबर थर्ड है fill in the blanks using suitable words from the story. स्टोरी के आधार पर suitable words जो आएंगे वो हमको फिल करना है। चलिए हम लोग देख लेते हैं। नंबर ए है अभी wants to dash on a ship, तो go on a ship ना, यहाँ होगा go. नंबर बी कामना likes the sound of the dash, ट्रेन का साउंड उसको पसंद था तो यहाँ होगा ट्रेन. नंबर सी अभी एंड कामना पुट द डैश इन ए पिल, क्या रखा था उसने पिल में, स्नेल ना, तो यहाँ होगा स्नेल. नंबर डी अभी थ्रोज ए डैश टू द बॉय, वो बॉय की तरफ क्या फेंका, चेन, तो यहाँ होगा चेन. नंबर ई द बॉय हैड ए ब्लड डैश ऑन हिज हेड, ब्लड का क्या था, स्टेन पड़ गया था ना उसके हेड पर, तो स्टेन, यहाँ होगा स्टेन. नेक्स्ट जानते हैं. नंबर 4 राइट द अपोजिट्स ऑफ द गिवन वर्ड्स, यू कैन टेक द हेल्प फ्रॉम द वर्ड गिवन इन द हेल्प बॉक्स. यहाँ पे कुछ वर्ड्स दिए हुए, इसका हमको अपोजिट वर्ड्स यहाँ भरना है और यहाँ पे हेल्पिंग बॉक्स भी दिया हुआ है. हाँ, यहाँ हेल्पिंग बॉक्स दिया हुआ है और इसी की मदद से हमको यहाँ इस पे फिल करना है. ठीक है, तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं. नंबर ए है फाइंड, फाइंड मीन्स होता है पाना. ठीक है. लॉस, लॉस मतलब खो देना, तो इसका अपोजिट हो गया लॉस. बी गो, गो मतलब जाना. कम, कम मीन्स आना. सी स्टार्ट, स्टार्ट का होगा शुरू करना. स्टॉप बंद कर देना. ठीक है. थ्रो, थ्रो मीन्स फेंकना. थ्रो का होगा कैच, कैच मीन्स पकड़ना. नंबर ई गुड, गुड मीन्स
अच्छा तो बैड मीन्स बुरा। नंबर F पुल, पुल मीन्स खींचना, तो इसका होगा पुश, पुश मीन्स धकेलना। ठीक है, इस तरह से हम ये अपना अपोजिट वर्ड कंप्लीट करेंगे और इसी के साथ यहाँ चैप्टर समाप्त हो जाता है। चैप्टर नंबर 7 द सेलिंग ट्रिप समाप्त होता है। थैंक यू।